Good day, everyone, and welcome to the world of the International Fab Talk. As usual, we are back again, and today it is with two lovely people, two young sisters who are here with us. They're joining us all the way from Patna, Bihar, getting to know about their life journey, getting to know how they face their challenges, and how they want to take their life further ahead is about this session on the International Fab Talks. Two lights in front of us, programs bringing people out from the darkness to the light. The first sister is none other than Jyoti, and the second one is Dhavya. Both of them spreading light, peace across the world with their writings and with their thought process. तो चलिए आज उनके बारे में जानेंगे, उनके जिंदगी के बारे में क्या क्या सीखने को मिलेगा आज इस मंच पर हमको, वो सबसे बड़ी बात है इंटरनेशनल फैब टॉक्स में. बहुत बहुत धन्यवाद मैडम जी दोनों को. वेलकम टू द सेशन. थैंक यू सो मच. थैंक यू ज्योति मैम एंड थैंक यू दिव्या फॉर बीइंग हियर विद अस ऑन द इंटरनेशनल फैब टॉक्स. हम उनके बारे में थोड़ा शेयर करेंगे, उसके बाद सेशन स्टार्ट होगा. लेकिन पहले आप से हेलो टू ऑल द पीपल ऑन द ओवर टू यू. हेलो टू एवरीवन. थैंक यू सो मच फॉर दिस अपॉर्चुनिटी मैम. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू ज्योति एंड थैंक यू दिव्या. आई गो अहेड एंड शो योर प्रोफाइल ब्रीफली एंड देन वी स्टार्ट द सेशन. सो डियर फ्रेंड्स, आई गो अहेड एंड शेयर द प्रोफाइल्स ऑफ आवर सेलिब्रिटीज एंड गेस्ट एज यूजुअल. एंड टुडे इट इज टू गेस्ट, टू लवली सिस्टर्स. वन इज ज्योति कुमारी एंड वन इज दिव्या कुमारी. Let me just brief about them. Jyoti ma'am is here. She is an author as well as a co-author. She studied in Sri Arvind Mahila College, Patna, Bihar, India. She loves writing and she's writing her competitive exams as well. So we'll get to know more about her life journey as a writer and author and as well as a woman. What is she facing? What are the different challenges that we women in India face? And we have Divya Kumari, the younger sister. She is the project head of several publications. She is pursuing her BSc in mathematics at Mahila. Let me put that right. She is pursuing her BSc in mathematics at Magad Mahila College, Patna University, that is in Bihar. Let's get to know more about these two sisters who are empowering themselves. They are empowering themselves through education. They have understood the importance of education. And once you understand the importance of education, no matter which agenda you belong to, you will really soar higher and create that beautiful space for yourself and for others to emerge victorious. बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों के लिए. हमारे दिवाली के शुभकामनाएं. That is really nice to have you on this special day called as Diwali. So I go ahead and start the first session with Jyoti ma'am. Jyoti ma'am, पहले आपसे शुरू करेंगे. आप अपने बारे में क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए? ज्योति कौन है? ओवर टू यू. गुड इवनिंग मैम. माय नेम इज ज्योति कुमारी. माय लाइफ इज वेरी डिफिकल्ट लाइफ. मैं अपना पढ़ाई मैं भर पकड़ पका कुआं की निवासी हूँ. मैं पटना से बिलोंग करती हूँ. मैं अपनी पढ़ाई पटना में कंप्लीट की हुई हूँ. सेंट जोसेफ कॉन्वेंट हाई स्कूल से 2014 से 10th पास की थी. श्री अरविंद महिला कॉलेज 2019 में मैं ग्रेजुएशन कंप्लीट की हुई. कंपटीशन लेवल की तैयारी कर रही हूँ. SSC CGL और MTS ETC. जी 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 और कुछ कहना चाहेंगे ज्योति? नो मैम. जी ओके डियर. थैंक यू सो मच. दैट्स रियली नाइस. दैट्स ब्यूटीफुल टू शेयर अबाउट योरसेल्फ. आपके बारे में थोड़ा बहुत शेयर किया है आपने. अभी हम दिव्या के बारे में जानेंगे. दिव्या कुमारी जी, आपके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? दिव्या कौन है? ओवर टू यू. First of all, thank you so much for this wonderful opportunity, ma'am. And as an author, my life was having a lots of difficulties. I'm doing like writing the books work, and also my solo book has been also published, and this created a jealous feeling around my peers. And you know, due to which I was in a very, we can call a ragging also. That's happened during my college life. But it's okay. I have came back from all these things and it's okay. And no, everyone, sometimes aisa lagta hai
कि ठीक है वो जितने स्टूडेंट है अगर वो कुछ गलत कर रहे हैं तो ठीक है, समटाइम क्या होता है कि आपके साथ टीचर्स भी वही करते हैं, बिकॉज वो लोग मेजोरिटी को सपोर्ट करते हैं, आपको सिंगल को सपोर्ट नहीं करते. ये थाउट ये वर्ल्ड का बहुत गंदा हो चुका है, एंड आई वॉन्ट टू चेंज दिस फॉर्म. आई डोंट वॉन्ट दैट द थिंग्स विच आई हैव फेस अ सिंगल स्टूडेंट विल फेस. लाइक वेन जब मेरी पहली बुक पब्लिश हुई थी तो मैं कॉलेज लाइफ में थी अपनी, तो उस समय मेरे कॉलेज की एक लड़की है, उन्होंने कहा कि तुम्हारा बुक पढ़ेगा कौन. डायरेक्ट क्वेश्चन उसका यही था कि तुम्हारा बुक पढ़ेगा क्या कौन, तुम टाइम पास कर रही हो यहाँ पे. बोला ठीक है भाई हम यहाँ पे टाइम पास कर रहे हैं, मेरे को यही टाइम पास करना अच्छा लगता है इधर उधर से. लाइक इसके कारण मैंने अपना बहुत सारा दोस्ती वगैरह सब कुछ खो दिया, लेकिन मेरा गोल लाइफ का यही है कि मुझे आई हैव टू सेट माय करियर एट एनी कॉस्ट. आई हैव टू सेट माय करियर रादर देन फॉलोइंग दिस टाइप्स ऑफ डिस्ट्रक्शन इन माय लाइफ. एंड आई विल से ऑल द पीपल हु आर वाचिंग दिस वीडियो, प्लीज फोकस ऑन करियर इंस्टेंट ऑफ दिस अननेसेसरी थिंग्स, दैट्स ऑल. एक्सीलेंट दिव्या, दैट्स रियली नाइस। मुझे ये सुनकर बहुत दुख हुआ कि आपका किताब कौन पढ़ेगा, दुनिया बड़ी है कोई ना कोई पढ़ेंगे, है ना। तो एग्जैक्टली ऐसी बात बोलना बहुत बहुत गलत है, और अगर कोई बोल भी दिए हम उसका परवाह नहीं करते हैं, क्योंकि हमारा लक्ष्य कहीं और है, आगे जाने का, तो पीछे मुड़ के कभी नहीं देखना है ना। तो दिव्या आपने ये सब कुछ शेयर करके बहुत अच्छा किया, क्यों, क्योंकि बहुत सारे लोग इससे झेल झेल रहे हैं। दे मे बी फेसिंग द सेम थिंग, यू नो, सेम पीयर प्रेशर, या कोई उनका काम पसंद नहीं करते, या कुछ जलन होगा शायद वो। इट कुड कम फ्रॉम दी मैनेजमेंट साइड, इट कुड कम फ्रॉम दी टीचर्स और दी प्रोफेसर्स, और फ्रॉम फ्रेंड्स, फ्रॉम नेबर्स, कहीं ना कहीं ये होती रहती है। लेकिन आप हिम्मत जुड़कर आप आगे जा चुके हैं, आप इतने सारे अवार्ड्स भी आप विन कर चुके हैं, तो हम ये जानना चाहेंगे कितने सारे अवार्ड्स आप आज तक जीत पाए हैं। ओवर टू यू। एट इंटरनेशनल लेवल आई गॉट 5 अवार्ड्स एंड एट नेशनल लेवल 30. तो आपको कैसा लग रही है दिव्या, क्या कैसा हुआ? लग रही है आपको? हाउ डू यू फील व्हेन यू गेट दीज अवार्ड्स? व्हाट इज द फीलिंग? दैट मोमेंट वाज टोटली वेरी वेरी हैप्पी फॉर मी. लाइक लोग कहते थे तुम नहीं कर पाओगी और मैंने कर लिया, ये मेरे को फीलिंग बहुत अच्छा लगता है. लाइक मैं चाहती हूँ ना जो चीज मुझे लोग मना करे कि हाँ ठीक है तुम नहीं कर सकती हो ना, वो करने का जो फीलिंग होता है शायद वो उस वैसा फीलिंग आप कभी अपने लाइफ में नहीं महसूस कर पाओगे. जी। अभी हम ज्योति से बातें करेंगे। ज्योति मैम, आप अपना जर्नी कब स्टार्ट करें लिखने का? वो जब आप कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ती थी तभी स्टार्ट हुआ है, आपके बचपन में ही स्टार्ट हुआ है, तो किन किन विषय पर लिखते हैं आप, वो बता सकते हैं हमें? मैम जब हम 2020 में लिखना शुरू किए थे, उसमें ग्रेजुएशन हम फाइनल ईयर कंप्लीट कर चुके थे और मदर पे लिखे हैं, फादर पे लिखे थे, बारिश की बूंदें लिखी हैं, सावन की आशाएं हैं, बचपन की यादें हैं, एजुकेशन पे है, नारी पे है, गर्ल्स पे है, इटिशी. एक्सेलेंट, बहुत अच्छे विषयों पर आपने लिखा है, दैट्स एक्सेलेंट। अभी आप ये दो बहनें हैं, आप क्या आपस में कभी कभी आप में डिसएग्रीमेंट होती है, या ऐसे जब बातें करते हैं या आइडियाज शेयर करते हैं, अपने मन की बात जब शेयर करते हैं एक दूसरे से, कभी टक्कर हो जाती है? या आपने चूज, दोनों भी लेखिका हैं, अभी आप भी लिखते हैं या आपकी छोटी बहन भी लिखते हैं, तो बोथ ऑफ यू आर ऑथर्स, कभी कभी दोनों आप दोनों सेम टॉपिक पे कभी लिखे हैं अपने मन यस की, मैम, हुआ है ऐसा? कौन से टॉपिक है वो? जी यस डियर, ओवर टू बोथ ऑफ यू। ओके मैम. मैम नारी पे लिखे हैं एक साथ, गर्ल्स पे लिखे हैं, फादर पे भी एक साथ लिखे हुए हैं, मदर पे भी लिखे थे. जी दिव्या, व्हाट डू यू हैव टू शेयर अबाउट इट? आपको क्या कहना है इसके बारे में? मैम मोस्ट ऑफ द टाइम हम दोनों सेम ही टॉपिक पे लिखते हैं. लाइक मोस्ट ऑफ द टाइम आई एम द कंपाइलर ऑफ द बुक एंड शी वर्क एज अ को ऑथर. सो ऐसा होता है कि उसमें हम दोनों को सेम ही टॉपिक पे लिखना रहता है. कभी कभी ऐसा होता है कि इनका थॉट्स थोड़ा डिफरेंट रहता है मेरे थॉट्स से,
लेकिन फिर भी ठीक है, मैनेज हो जाता है। जी, हु इज मोर प्रोग्रेसिव? प्रोग्रेसिव आगे के बारे में सोचना, एक एक इंसान आगे बढ़ के ही जाना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, क्योंकि आजकल हमने देखा है बहुत सारे अंधविश्वास के बातें भी होती है, आज तक भी होते हैं, थोड़े लोग जो है पुराने ख्यालत के रहते हैं। तो आप दोनों बहनों में आप कहाँ पर अपना एनर्जीज देते हैं? क्या आप प्रोग्रेसिव लेकर, प्रोग्रेसिव थॉट्स को लेकर आगे जाते हैं, या पिछले जमाने के बातें भी मिलाकर पूरा लिखते हैं? कैसे लिखते हैं आप? पिछले जमानों का मिलाकर, बिकॉज मैम सबसे ज्यादा इशू पहले के ही जमाने में थे, आज जी तो थोड़ा लेस हो गया, बट ये कहीं ना कहीं कहने को है गर्ल्स लाइफ के लिए ये चीज नहीं हुआ है, ये कह सकते हैं। लेकिन हाँ ठीक है, थोड़ा आज लेस है, गवर्नमेंट ने भी वर्क किया है इस पे, बट फिर भी आज भी गर्ल्स फेस कर रहे हैं ना कहीं से। जी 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 हाँ तो मैम आज के भी डेट में गर्ल्स ऐसा नहीं है कि फेस नहीं कर रही है इशू, आज भी फेस कर रही है। लाइक सबसे बड़ा इशू है रेप, कहने को तो गवर्नमेंट इतना लॉ निकाला, लेकिन आज भी चाहे वो कोलकाता की हो या फिर हरियाणा की हो, सारी लड़की ये क्यों ना, वो बड़ी हो या छोटी हो, क्यों ना उसका उम्र 6 महीना हो या फिर 18 साल हो, आखिर पता नहीं क्यों आज भी ये लड़की रेप वाला सिचुएशन फेस कर रही है, और गवर्नमेंट हमको नहीं, वो कर रहा है कुछ ना कुछ, इस पे वर्क कर रहा है, बट ये एक प्रोग्रेसिव वर्क नहीं लग रहा, अदरवाइज ये ऑफ हो जाता है। जी ज्योति मैम, आप कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में? जी नहीं मैम, जी, मैं कुछ कहना चाहती हूँ। हमारे एक सहेली है जिसके साथ ये हादसा कल ही हुआ था, वो हमको फोन पे बताए। आप, वो चल के आ रही थी दुकान से, कुछ खरीद के घर लौट के आ रही थी, उसके उसके बेटे का उम्र का एक बच्चा गाड़ी चलाते हुए उसके पीछे आके कुछ कमेंट कर रहा था। तो ये हमारी जो सहेली है डर गई थी, और वो वहां पर स्ट्रीट लाइट्स नहीं थे, तो वो जल्दी जल्दी आगे चलने लगी, और आगे चल के वहां पर थोड़े सा दिवाली का पटाखे जला रहे थे थोड़े लोग, तो जल्दी ओहो चल के वहां पर चली गई, वहां उनके वो लोगों के पास चली गई। और ये जो इंसान है उसका, उसके बेटे की उम्र का ये बच्चा, वो बहुत बहुत कम उम्र का बच्चा है, वो गाड़ी पलट कर चले गया, लेकिन नहीं तो वहां बहुत दूर से फॉलो करके आ रहा था, वो कम से कम 1-2-4 मिनट तक फॉलो करके आ रहा था इस औरत के पीछे। तो एक मैं इस समाज को ये बताना चाहूंगी, इतना गट्स है, धैर्य है, ये तो जो करप्ट कल्प्रिट्स है या जो क्रिमिनल्स हैं, आपके माँ की उम्र के औरत के पीछे आप ऐसे गाड़ी लेके आ रहे हो, इज इट सच अ बिग क्राइम, राइट? तो आप जब शेयर कर रहे थे अपने तरफ से, तो मुझे समझ में आ रहा है कि भाई भारत देश में कितना मुश्किल है, वो 6 महीने का बच्चा हो या 6 दिन के बच्चे हो या 6 घंटे का भी बच्चा हो, वो भी नहीं छोड़ेंगे कभी कभी, या आप 60 साल के उम्र के हो, या यू कैन बी 100 अबाव। दिस इज अ शेम दैट्स हैपनिंग इन इंडिया, बहुत बहुत दुख दुखद बात। तो उसकी बातें मैंने सुनकर एकदम लगा कि भाई हम कहीं भी सेफ नहीं है, ये बहुत मुश्किल है। और अच्छा हुआ कल वहां पर थोड़े से बच्चे पटाखे जला रहे थे, थोड़े बड़े लोग और बच्चे वहां पर ठहर रहे थे, अगर वहां पर कोई नहीं था तो पता नहीं क्या होता वहां पर, या पर्स छीन लेते, या उसका जो गले में चेन है वो छीन लेते, या कुछ और भी हो सकता उसके साथ, हमको नहीं मालूम। तो ये हम बताना चाहेंगे, सब लोग सतर्क रहें, अपने बच्चे जो बेटे हैं या बेटियां हैं संभाल के रखिए अपने पास, जो माँ बाप है, डू नॉट लेट देम गो लाइक दैट और नेग्लेक्ट देम। देखने के लिए वो बच्चा बहुत हटा कट्टा अच्छा परिवार से दिख रहा था बच्चा, ऐसा कोई ऐरा गैरा हाँ नहीं, अच्छे परिवार से बच्चा था वो। वी कट द टॉपिक एंड कम बैक नाउ, आपके लाइफ में क्या आप कभी ऐसा कुछ फेस करे हैं समाज में, जहां पर दबाव डाली गई एक औरत पर, एक एक औरत बच्चे पर, आपने कुछ ऐसा पर्सनली फेस किया है? अपने एक्सपीरियंस के बारे में कुछ बता सकते हैं? ज्योति मैम आप बताएंगे या दिव्या मैम, कौन बताएंगे हमें? ठीक, जी नहीं मैम, हम तो वैसे फेस नहीं किए, लेकिन हाँ आज भी देख रहे हैं कि समाज में कुछ भी ठीक नहीं है, क्योंकि ज्यादातर लोग
लड़कियों पे ज्यादा दबाव डालते हैं जो कि वो सही नहीं है। इंसान को समझ बूझ के ही बोलना चाहिए, लेकिन वैसा नहीं होता है। जी। दिव्या मैम आप क्या कहना चाहेंगे? जैसे मेरी दीदी ने कहा, यहाँ समाज की मेंटालिटी हो गई है, कुछ भी हो गलती लड़की की है, लड़का लड़की की कुछ भी कहे वो निकल जाता है। भाई ठीक है, वो लड़का है, उसको कुछ नहीं करना, बट गलती हर हाल में लड़की को। लड़की कोई क्यों आखिर, मुझे यही इसी चीज को मैंने लेके अपनी एक बुक लिखी है। और मैं ये जितने भी लोग, अगर यहाँ गर्ल्स अगर प्रेजेंट है, वुमेन्स है, तो मैं वही कहूंगी कि ये मेरी बुक एक बार आप पढ़ो, हर साइलेंट स्क्रीम, स्टोरीज ऑफ स्ट्रगल एंड स्ट्रेंथ। इसमें मैंने यही सब कुछ लिखा है जो समाज में आज लड़की के साथ हो रहा है, कैसे उसे डिमोटिवेट किया जाता है, कैसे उसके सपने को तोड़ा जा रहा है। तो ये बुक हर एक लड़की को पढ़नी चाहिए मैम। जी। मैम ये बुक्स जो है अभी ऑनलाइन है और ऑफलाइन भी मिलते हैं हमको, कहाँ पर मिलती है बुक्स? ऑनलाइन ऑनलाइन मैम, ऑनलाइन मिलती है कहाँ पर? अमेजोन पे या कौन सा वो जो अमेजोन पे मिलती है? दोबारा उसका नाम बता सकते हैं आपका किताब के नाम? हर साइलेंट स्क्रीम, स्टोरीज ऑफ स्ट्रगल एंड स्ट्रेंथ। वाह दैट्स रियली नाइस। सो डियर फ्रेंड्स आई वुड लव यू टू बाय दिस बुक, रीड इट एंड गिव योर रिव्यू। सभी लोग ये बुक खरीदे पढ़े और आपका रिव्यूज दे सकते हैं, दैट वुड रियली बी नाइस। आपको क्या कभी लगा है कि हम भारत देश छोड़कर कहीं बाहर जाके पढ़ाई करें, हम पूरा जो हायर एजुकेशन है बाहर देश जाकर करें, ऐसा कभी लगा है आपको? दुनिया भी देखना है हमें, सिर्फ भारत के वो जो छोटे से शहर पटना में या बिहार में रहना, उसके अलावा कहीं और जाकर उड़कर वहां सीख कर उनके बातें भी सीख देखना, देख परख करके कौन सा सही है कौन सा गलत है वो समझ हमको और आ जाएगी जब चार जनों के साथ मिलेंगे ना बाहर जाके, अपना देश छोड़कर अलग अलग लोगों से मिलके। क्या कभी आपको वो फीलिंग आया मैं भी बाहर देश जाऊं पढ़ूं मैं? क्या दिव्या आपको ऐसा कभी लगा है? नहीं मैम, मुझे अपने देश से बहुत प्यार है। वाह ज्योति मैम आप क्योंकि नो मैम, मैं अपने देश से प्यार करती हूँ, क्योंकि हमको यहीं रहना पसंद पड़ता है, और कहीं भी देश में चले जाइए, लेकिन फेस तो हर जगह करना पड़ता है ना, गर्ल्स को हर जगह फेस करना पड़ता है। गर्ल्स कभी भी सेफ नहीं है वो, बस मेरा सोच तो यही है कि सेफ कभी नहीं वो। जी। अब हम थोड़ा सा पर्सनल जाएंगे, क्या आप दोनों लड़ लेते हैं? मैं और मेरी बहन बहुत लड़ लेते हैं, बहुत। आज भी लड़ते नहीं हैं, आज भी लड़ते हैं, जितना लड़ते हैं उतना प्यार भी है। तब बहुत लड़ते थे जब हम छोटे थे, आपकी तरह जब छोटे थे। तो आप दोनों लड़ते हैं, अगर लड़ते हैं तो लड़ाई पहला कौन स्टार्ट करते हैं? मैम, ऐसा कुछ तो नहीं झगड़ा? होता है। अच्छा दैट्स रियली नाइस। मैं लड़ती थी, स्टार्ट करती मैं छोटी वाली थी, तो मैं स्टार्ट कर दूंगी, फिर उसको फिर गुस्सा आ जाएगा कुछ ना कुछ, तो फिर होकर फिर उसके बाद में जुड़ जाते हम। लेकिन जितना लड़ाई होता बहनों के बीच में उतना प्यार भी होता है, अगर बुरे वक्त आने से या कुछ बुरे वक्त आए हमारी बहन हमारे साथ आके ठहरती है, दैट्स रियली नाइस। तो आप दोनों में पकवान कौन अच्छा करते हैं, लाइक हु इज द बेस्ट कुक? बड़ी बहन ज्योति? दीदी, जी ज्योति मैम आप पकान में पकाना में भी आप इच्छा रखते हैं, आई मीन नॉट इच्छा व्हाट दे से इंटरेस्ट रखते हैं, डू यू लव कुकिंग? व्हाट टाइप, क्या क्या बनाते हैं आप? चाइनीज भी आता है मैम, इंडियन भी आता है, दोनों। जी। क्या दिव्या सीखती है आपसे या बस मेरे तरह वो है दिव्या? क्योंकि मैंने सीखा नहीं, मेरी बहन ही पूरा बनाती थी, मैं बस खाती थी, बस टॉप वर्क करती मैं घर का, वो पकवान का काम उसका है, मैं गरम गरम रोटी लेके खा लेती हूँ, मैं जब बनाती है एक एक ऐसा निकाल के वो रोटी बेल के वो सेकती है, निकाल के खा लेती हूँ जल्दी। तो आप दोनों के बीच में कैसा है? मैम छोटी है तो इसलिए अभी सब कुछ बोला ले जाता है, इसलिए इसको मिल जाता सब कुछ। आई अंडरस्टैंड दैट। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि आप जो जो लिखते हैं कभी कभी वो जो पकवान करते हैं या इंडियन फूड्स के बारे में, इंडियन क्विजीन के बारे में क्या लिखने का कभी सोचा है? क्योंकि बिहार में बहुत तरीके के खाना मिलता है, अलग वैरायटी के मिलते हैं, क्या उसके बारे में आप एक अच्छा सा बुक ऐसा कुछ लिखते हैं, या बस समाज के या ह्यूमैनिटी के बारे में, नेचर के बारे में ही फोकस करते हैं, या इस और भी आपने कभी प्लान किया है लिखने का? अभी तक तो लिखे नहीं है मैम, लेकिन प्लानिंग करते कि हाँ कुकिंग वगैरह के बारे में लिखे, इंडियन ज्योति भी मैम लोग जाएंगे। जी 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 बताइए।
मैम इंडियन फूड्स के बारे में भी लोग जाने, उसको भी सीखे, वो भी बनाना ट्राई करे, ताकि वो कैसा है टेस्ट वो जानेंगे तब ना जी, आप लिख आगे। जी दीजिए, हम लोग पढ़ेंगे बिहार का खाना कैसे बनाना है, हमको बनाना है, क्योंकि हम कभी नहीं सीख। आई एम जस्ट लाइक दिव्या, तो मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जो ऊपर का काम करते हैं, जैसे ऐसा क्लीनिंग साफ सफाई करते हैं, लेकिन कुकिंग इट टेक्स सम टाइम एंड एनर्जी एंड अटेंशन। अभी हम ये जानना चाहेंगे, क्या आपने बिहार को पार करके बाहर आ चुके हैं दूसरे स्टेट्स में? क्या आप नो मैम, साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया, कहीं वहां पर ऐसे घूमने गए, देखने गए, नो मैम, जाना चाहेंगे आप लोग? जाने में कोई दिक्कत नहीं मैम, ऐसे ही सुनेंगे। जी, अगर आपके बुक्स के बारे में जो लोग पढ़ते हैं, आपको वहां बुलाते हैं एक स्पीकर के रूप में, आप जा आकर यहाँ बताइए, क्योंकि आप लोग वुमेन्स राइट्स के लिए लड़ते हैं, वुमेन्स राइट्स के ऊपर लिखते हैं, आगे जी कैसे मैम, विमेन कैसे रहना है, क्या क्या सहती हैं वो, और कैसे वो आगे जाना है, वो सब भी लिखते हैं उसके बारे में ना। आपको अगर बुलाया गया कोई दूसरा स्टेट में, आके एक भाषण दीजिए या इस प्रोग्राम में आप शामिल हो जाइए, क्या आप दोनों तैयार हैं आने के लिए? एक्चुअली मैम मुझे बहुत बार ऐसा इनविटेशन आ चुका है, लाइक मेरे पब्लिकेशन हाउस में 2 साल पूरा हो चुका है, तो इस टाइप का इनविटेशन आया। बट राइट नाउ मुझे अपने करियर पे फोकस करना, वंस आई विल सेटल देन इट्स ओके आई विल गो, बट राइट नाउ ये लाइक मेरा लिखना पैशन है, ये कोई मेरा करियर ऑप्शन नहीं है, बस लिखती हूँ कि मैं समाज में चेंजेस ला सकूँ, दैट्स ऑल। और जब भी अगर ऐसा मेरे करियर मेरा अगर एक बार सेट हो जाता है, उसके बाद बुलाया जाएगा तो मैं जाऊंगी। जी, आपने कहा राइटिंग इज योर पैशन, तो आप कम से कम 500 प्लस कर चुके हैं, तो उसके बारे यस में मैम, बता सकते हैं मैम, क्या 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 लिखे हैं और 500 तक कैसे आ पाए? 500 का वो रेंज भी पार कर चुके हैं शायद, है ना? ओवर टू यू, यस मैम, बताइए इस तरह। लाइक मैम मेरा है क्या है, जो मैं आसपास देखती हूँ उस चीज को मुझे लिख देना, जो भी निगेटिविटी चीज मेरे लाइफ में हो रही है, ठीक है उसको चलने देते हैं, उसको मैं लिख कर अपना निगेटिविटी को दूर कर लेती हूँ। बहुत सारा इशू होता है, कभी कभी मन करता है, कभी कभी बहुत खुश होती हूँ तो उस वक्त मैं लिखती हूँ, कभी कभी कुछ दूसरे को देख कर इंस्पिरेशन मिलता है उसके रिलेटेड लिखती हूँ। और ज्यादातर ओकेजनली लाइक अभी शार्पिंग द फ्यूचर, द इम्पैक्ट ऑफ टीचर्स, ये सब ओकेजनली जितने भी चीजेस होते रहती हैं तो वो सब पे भी लिखती हूँ, तो ये सब मिला के 500 पार हो चुका है मैम। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू बोथ ऑफ यू, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ज्योति एंड दिव्या। अभी हम ये जानना चाहेंगे, क्या अगर कोई लोग जो देखते हैं इस वीडियो को, वो भी सीखना चाहेंगे एक लेखिका बनने का या लिखने के क्षेत्र में आने का, तो ये सवाल पूछेंगे वो लोग, क्या हमको थोड़ा सा आमदनी मिलेगी या बस अपना पैशन के लिए है, या कुछ हमको पैसे भी मिलेंगे इसमें से, अगर मैं भी लिखना चाहूंगी, ऐसा कोई सवाल कोई करे, उठ खड़ा करेंगे, तो आप क्या जवाब दोगे? आप क्या इसमें मैम थोड़ा सा कमाई भी हो जाती है? सबसे पहले ये लिखना कोई मतलब ये इस बिजनेस नहीं है, इसको बिजनेस तो कभी किसी को बनाना ही नहीं चाहिए। ये चीज हम लोग क्यों करते हैं, ताकि हम ऑथर्स होते ही इसलिए हैं ताकि हम दूसरे के लाइफ में चेंजेस ला सके अपने वर्ड्स से। ये नहीं होता है कि अब उससे हम लोग कमा रहे, अपना घर खोले हुए, ये चीज नहीं करना चाहिए। अगर कोई कर भी रहा है तो मैं तो कहूंगी ये टोटली गलत है। आप लिखो, आप खुद के लिए लिखो, आप दुनिया के लिए लिखो, आप दुनिया को अपने शब्दों से चेंज करो। ये पैसा वगैरह तो आप कहीं कहीं से भी कमा लीजिएगा, कुछ भी कीजिएगा आपको मिल जाएगा। That's really nice, beautiful. That's really nice. अभी हम ये जानना चाहेंगे इमोशंस के बारे में, साइकोलॉजिकल थॉट प्रोसेस के बारे में। ज्यादा से ज्यादा देखा गया मन की बात, जो मन के अंदर जो बातें हैं हम सभी के साथ शेयर नहीं कर सकते हैं, और व्हाट टू पुट इट राइट, लाइक मेंटल हेल्थ, राइट? तो मेंटल हेल्थ एक ऐसी चीज है जहां पर पहले के जमाने में उतना फोकस नहीं दिया गया।
आजकल देखा गया बहुत सारे लोग बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस मेंटल हेल्थ पर फोकस कर रहे, जैसा अपना फिजिकल हेल्थ होता है वैसे अपने मेंटल हेल्थ को भी हम लोग बहुत इंपॉर्टेंस देनी है। तो क्या आप दोनों भी जब लिखते हैं क्या आप मेंटल हेल्थ के बारे में भी थोड़ा सोचकर या उसके बारे में भी आप लिखना शुरू कर चुके हैं या लिखना चाहेंगे आगे जाके? इसके बारे में लिखना चाहूंगी मैम। जी ज्योति मैम, आप क्या कहेंगे? मैम अभी तक स्टार्ट किए नहीं, लेकिन इसके बारे में सोच रहे हैं कि इसके बारे में आगे मेंटल हेल्थ के बारे में लिखें। जी, दैट्स वंडरफुल, दैट्स वंडरफुल। क्योंकि मन ठीक है तो सब कुछ ठीक है, मन चंगा तो सब कुछ चंगा, ऐसा कुछ बोलते हैं, मुझे नहीं मालूम, मैंने कहीं से सुना है। अगर आपका मन कुछ है ना तो सब काम हो जाएगा, मन ठीक नहीं तो कुछ ठीक नहीं। और सबसे बड़ा दुश्मन जो है हमारा अपना मन, सबसे माइंड बड़ा दोस्त और अपना मन ही अपना दुश्मन है। कहीं की कोई भी इंसान ले लो आप, तो आई थिंक द पावर ऑफ द माइंड इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट टू टेक केयर ऑफ। आप और कुछ शेयर करना चाहेंगे हमारे साथ? मैंने नहीं पूछा या उसके बारे में मैंने अभी तक आया नहीं उस टॉपिक पर, अगर आप शेयर करना चाहेंगे आइदर ज्योति और दिव्या, कोई ना कोई आप शेयर कर सकते हैं। जी मैम, एट लास्ट मैं मतलब जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनसे यही कहूंगी कि आप लोग भी ना, अगर आपको कोई लाइफ में इश्यू है तो आप उसको ना लिख दीजिए। लिखने से क्या होता है कि आपको आप थोड़ा सा गिल्ट से दूर हट सकते हो। आपका वर्ड्स में इतना पावर होता है कि आप उस गिल्ट से बाहर निकल के, आप डिप्रेशन सिचुएशन में अगर जा भी रहे हो तो आप बाहर हो जाओगे। लिखना एक बहुत अच्छी चीज है और मैं रिक्वेस्ट करूंगी सबसे कि आप लोग भी लिखिए। एंड वाह, अगर कहीं भी आपको सपोर्ट पर मिले तो यू ऑल आर फ्री एंड कॉन्टेक्ट टू मी। दैट्स ग्रेट, दैट्स वंडरफुल। तो आप ये कह रहे हैं कि अगर अपने मन में कोई नेगेटिविटी है या कोई द्वेष है या कुछ जो भी बात है उसको लिख दे, लिख दो या पुट इट ऑन पेपर, तो वो निकल जाएगा, वो नेगेटिविटी जो है या गुस्सा जो है निकल जाएगा। तो इट्स अ टाइप ऑफ जर्नलिंग भी हो सकता है ना, लाइक डायरी राइटिंग और जर्नलिंग, यू कैन पुट योर थॉट्स। हमने ये भी सुना है जो हैरी पॉटर की जो राइटर है वो बहुत बहुत दिनों के बाद में बहुत मशहूर हो चुकी है, अभी शी इज नाउ अर्निंग इन मिलियंस फॉर हर। तो हम ये चाहेंगे आप दोनों भी ऐसे बड़े बड़े पढ़े लेखिका दोनों बन जाए, जहां पर पूरे विश्व में आपका बड़े नाम हो और अच्छा कमाई भी हो, आपके किताबें खरीद के पढ़ के उसके उनके जिंदगी में अच्छा बदलाव आनी है, क्योंकि आप उसको ही पैशनेट या व्हाट, लेट मी पुट दैट राइट, उसके लिए आप काम कर रहे हैं कि किसी के जिंदगी में बदलाव आनी चाहिए, अच्छी बदलाव आनी चाहिए। समाज में कैसा बदलाव हम लाएंगे, अलग अलग तरीके हैं, लेकिन आपका जो तरीका है आप लिखते हैं और उसके हिसाब से आप लोगों में चेंज लाना चाहते हैं। दिव्या मैम, आपने ये कहा था स्टार्टिंग में, राइट? यस मैम, दैट इज रियली नाइस। तो लोग जो है ना ये जानना चाहेंगे आप कब स्टार्ट करते हो लिखने का, क्या सुबह सुबह में लिखते हैं या देर रात तक जाके लिखते हैं? मैं क्या करती हूँ ना, मेरा दिमाग रात में फ्रेश रहता है, अच्छा शार्प रहती है, मॉर्निंग एंड ऑल इट विल बी डाउन, इन द नाइट इट विल बी वेरी शार्प। तो मैं इसीलिए बुक और पेन मेरे तकिए के नीचे रख के मैं वहां पर सो जाऊंगी, सडनली कुछ थॉट आया तो मैं लिख दूंगी, ये मेरा स्टाइल है। तो आप दोनों का क्या स्टाइल है या किस प्रकार का आप अपना काम करते हैं लिखने का? ओवर टू यू मैम मैम। जैसे जिस टाइम जी टाइम निकला तो वो लिखना शुरू कर दिए। जैसे कि अभी मन नहीं लग रहा है या कोई काम नहीं है तो फिर अपना कुछ भी लिखे बैठ के, या किसी के बारे में देखे, आसपास के लोगों के बारे में जाने कि कुछ हो रहा है तो उसके बारे में लिखना शुरू किए इस अकॉर्डिंग। जी आप क्या कहना चाहेंगे? मैम ऐसा नहीं है मेरा कोई टाइम फिक्स है कि मॉर्निंग में लिखना है नाइट में लिखना है। और सबसे बड़ी बात है कि मुझे कॉपी और पेन में लिखने में अच्छा ही नहीं लगता, मैं डायरेक्ट फोन में टाइप करती हूँ। वाह, अपना थॉट्स को लगता है, मतलब जब कॉपी पेन लेके लिखती हूँ ना तो मन ही नहीं लगता, एकदम लगता है कि चलो छोड़ दो। और जब फोन में टाइप करती हूँ तो सडनली मैं एक बार में 10 से 20 पेज आराम से लिख लेती हूँ आधे से 1 घंटे में। तो आई लाइक कि ऐसे ही। और मेरा मतलब ये नहीं है कि अगर मतलब जब भी टॉपिक मेरे को कोई दे दिया, इवन अगर आप अभी मुझे टॉपिक दे दोगे
तो मैं 5 मिनट्स में आपको एक पोयम रेडी करके दे दूंगी, ये चीज है मेरा। बढ़िया है, दैट्स रियली नाइस, वंडरफुल। क्योंकि आप अब नए दौर के बच्चे हैं तो डेफिनेटली यू विल बी वेरी फास्ट, तो आप फोन के इस द्वारा आप अपना पूरे थॉट्स आप यू नो योर ट्रैपिंग ऑल योर थॉट्स ऑन द फोन। मुझे ले लो, मैं मेरे थोड़ा सा शेयर करना चाहूंगी। एक अच्छा ख्याल आया, अच्छा सा थॉट आया, तो मुझे लिखना है, मुझे फोन पर उतना जल्दी नहीं आता, ठीक है? तो मैं जब तक वो पेन और वो बुक इधर उधर ढूंढ के आई, या मैं किचन में कुछ पका रही हूँ, मुझे वो अच्छा थॉट आया, जब तक मैं बुक के पास आ जाऊंगी वो थॉट निकल चुका होगा, फिर उसको याद करने में फिर वो बहुत तकलीफ होगी, फिर नहीं आएगा वो। तो इसीलिए झट से वो जो आया अच्छा सा ख्याल या थॉट, झट से लिखना है। मेरे साथ ऐसा होता है, मैं तो फिर भूल जाऊंगी। क्या आपके साथ होता है ज्योति ऐसा, भूल जाते हो, या आपके साथ होता है दिव्या? ओवर टू बोथ ऑफ यू। यस मैम, सो हाँ इसीलिए जी, तो मैं फोन का यूज करती हूँ, बिकॉज फोन ही है जो मतलब 24 घंटा में सब टाइम पास में है। तो कभी भी अगर ऐसा कुछ आया तो मैं जल्दी से लिख लेती हूँ, ताकि मतलब अगर एक दो लाइन भी मुझे याद आ रहा है तो मैं पहले उसे लिख लेती हूँ, बाद में उसे मैं कंप्लीट करती हूँ, लेकिन वो दो लाइन को पहले लिख लेती हूँ, नहीं तो भूल जाऊंगी। वेरी गुड, थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस। क्योंकि मुझे लग रहा है कि मेरा दिमाग में मुझे क्या भूलने की बीमारी हो गई क्या, तो ऐसा लग रहा है। कभी कभी अच्छे बातें स्लिप हो जाता, वो एकदम ऐसा फ्लैश में आ जाती है और फिर निकल जाता वो, तब का तब उसको लिखना है। तो अब मैं आपसे सीख चुकी हूँ दिव्या, कि मैं जल्दी फोन, अगर फोन नजदीक हमेशा रहेगी रहेगी, जल्दी मैं फोन पे टाइप करूंगी। मैं ये काम तो जरूर करूंगी, आपसे सीख लिया मैंने कैसा करना है। ज्योति मैम, आप क्या करते हैं अगर ऐसा कुछ ऐसा अच्छा सा थॉट आया है आपके मन में, विचार आया लिखने का, और वो स्लिप आउट होने से पहले आप क्या करते हैं? सेम लाइक दिव्या, या तो जल्दी लिख लेते हैं आप? मैम अगर मोबाइल पास मेरा तो मोबाइल में टाइप कर लेते हैं, अगर मोबाइल नहीं है तो फिर अपने कॉपी पेन लिए और कॉपी पेन पे लिखना शुरू कर दिए। तो दैट्स ग्रेट, ज्यादातर रात में माइंड होता है कि फ्री होता है, रात का ना दिमाग में जैसे जल्दी कोई चीज है तो तुरंत लिखने में आराम मिलता है, कोई डिस्टर्बिंग करने के लिए नहीं है, और दिन में होता है कि डिस्टर्बिंग बहुत ज्यादा होती है। जी। अभी हम ये शेयर करना चाहेंगे आपके साथ, जब हम दो बहनें थे, हमारी बड़ी बहन और हम, तो हम हमारे बीच में फासला एक 5 साल का फासला है। शी इज 5 years एल्डर टू मी, ठीक है? सेम ओह दैट्स रियली नाइस, आप दोनों के बीच में भी। तो जब हम जी बड़े बन चुके हैं, दोनों कॉलेज में दाखिल हो चुके हैं, तो दोनों का हाइट ऑलमोस्ट सेम था। हम एक दूसरों का ड्रेस चेंज करके पहनते थे, मैं उसका ड्रेस पहनती, वो मेरा कभी कभी पहनते, और हम तो हमेशा मैं अच्छा वाला ड्रेस पहन लेती। दोनों को ओह कॉलेज जाना पड़ेगा द नेक्स्ट डे, तो हमेशा सुबह उठ के मैं इस अच्छी वाली ड्रेस पहन के चली जाती, तो वो लड़ती हमारे साथ। मैंने कल रात सोचा कि मैं वो पहनूंगी, आपने पहन लिया वो, तो आप बहुत बुरे हो, बोल के हमेशा वो बोलती है ऐसा। तो क्या आपके साथ भी कभी कभी ऐसा होता है? नो मैम, हम लोग तो 5 इयर्स का डिफरेंस है दोनों में, लेकिन ना जैसे कि हम इससे पहले पढ़ाई की हुई, ये हमसे बाद में कर रही है। हम 19 में ही ग्रेजुएशन कंप्लीट कर गए, ये भी कंप्लीट कर ही रही है, 1 ईयर बाद 25 में करेगी, 2025। जी। तो हम आज हमारी बहन की याद बहुत आ रही है, क्योंकि हम आप दोनों को देख के ना ये वो पूरे बातें याद आ रही। लड़ लेती वो और मैं, आई विल जस्ट वेयर द बेस्ट वन, आयन करके रखते हैं 2 सेट्स, तो द बेस्ट वन आई विल वेयर एंड गो टू कॉलेज, देन शी विल वेयर द नेक्स्ट सेट। लाइक तो जल्दी उठ के जल्दी तैयार होके चली जाती। तो ऐसे होती है बातें बहनों के बीच में, और कोई अच्छा हो या बुरा वक्त हो, बहनें हमेशा साथ देना है, साथ में नहीं छोड़ना है। क्योंकि आगे आगे जैसे उम्र बढ़ती रहती, थोड़ा सा ईर्ष्या बन जाती है बहनों में, या थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन आ जाती है उनके फैमिलीज और इनके फैमिलीज। तो हम ये चाहेंगे पूरे दुनिया में सभी बहनें मिलजुल कर हमेशा साथ रहें अंत तक, क्योंकि वो पैदा होते ही एक ही घर में और अंत तक साथ में ही रहना है, ये मेरा कहना है। पता नहीं दुनिया का क्या कहना है, लेकिन आप लोग क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? हाउ डू यू जी मैम, डिस्क्राइब सिस्टर सिस्टर्स रिलेशनशिप लाइक? हम दोनों भी तो यही चाहते हैं मैम, एक साथ पहले बड़ी, एक साथ ही रहे, एक दूसरे के साथ। दिव्या आप क्या कहना चाहेंगे? मैम फेब्रुअरी में इनकी शादी होने वाली है, और हम लोग का अभी से ही रोना धोना स्टार्ट है। हम लोग स्टार्टिंग से साथ में रहे और सडनली ये छोड़ के चली जाएगी, इट्स टू डिफिकल्ट फॉर मी।
ओह माय, दैट्स रियली ट्रू, दैट्स वेरी ट्रू. लेकिन ये तो एक रिवाज है, दस्तूर भी है, और एक अहम बात है कि भाई आगे जाना है जिंदगी में सबको. अगर शादी भी हो गए और चली भी गए, लेकिन वो कनेक्शन जुड़ा, वो कनेक्शन रहना, वो सोल कनेक्शन बोलते हैं, या जेन्यून कनेक्शन रहना है. कितनी भी दूर चले जाए कोई, वो जब मुश्किल के वक्त आती है तो बहने मिलना है, साथ में रहना है. ये सिर्फ बहने नहीं, भाई बहन सभी लोग को हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सभी के बारे में. दैट्स रियली नाइस. थैंक यू सो मच फॉर बींग ऑन द शो, टॉक शो. आई वुड लव टू नो मोर अबाउट यू, आपके बुक्स के बारे में और जानना चाहेंगे. ये सिर्फ पार्ट वन है, पार्ट टू में भी आपको बुलाएंगे और आप शेयर कीजिए आपके मन की बात और हम जानेंगे आपके बारे में. बहुत बहुत धन्यवाद ज्योति मैम और दिव्या मैम. थैंक यू सो मच एंड विशिंग यू ऑल द बेस्ट इन द नियर फ्यूचर. थैंक थैंक यू यू सो सो मच. मच मैम. थैंक थैंक यू डियर. थैंक यू वेरी मच फॉर बींग ग्रेट गेस्ट ऑन द इंटरनेशनल फैब टॉक्स. So, dear friends, with this we come to an end to the International Fab Talks for today. We had a wonderful time with these two young sisters. It reminded me of my sister and my brother as well. I'm sure all of you would have your brothers and sisters with you. Do take care of them, love them in the right way, protect them in the right way. And of course, if you have any beautiful thoughts, learn the technique of putting them in pen, on pen and paper, or you could type it on your mobile. You can also become a writer. You can earn a lot of money by being a great writer. There are several people who have become great writers, and we wish from the International Fab Talks, me and my team wish Jyoti ma'am and Divya Kumari ma'am to become great writers and to be successful in their careers as well. They say writing is a passion, the career is different, and passion is different. So they are, you know, segregating both of them. So with that passion, they have been contributing such a lot to the literature field or to the literary space. And we wish them all the best in all their endeavors. With this, we'd like to sign off now from the International Fab Talks. If you love what the International Fab Talk team is doing, stay connected with us. Like, comment, subscribe, and share to the International Fab Talks. Above all, आपका ध्यान रखिए, खुद के बारे में, अपने परिवार के बारे में और समाज के बारे में भी आप ख्याल रखिए. स्टे सेफ. एंड इफ यू फील जहां कहीं वहां पर कुछ नेगेटिविटी हो रही है तो उसको रोक दीजिए, और कोई हिंसा हो रही है उसके खिलाफ बात कीजिए. हिंसा को सही है ना नहीं सहना है, ये भी हम थोड़ा सा कट करके आपके पास आना चाहते हैं. थोड़े से औरत जो है, क्योंकि आप लोग औरत के बारे में लिखते हैं, और एक 5 मिनट आपसे लेंगे, तो हम ये क्या कहना चाहेंगे, बहुत सारे जो औरतें हैं भारत में, बाहर देशों में भी, औरत थोड़ा ज्यादा ही सह लेती है कष्ट. हिंसा जो है सह लेती है वो, चलो यही है हमारा तकदीर, यही है हमारा जिंदगी, और सहते हैं. तो जितना सहते हैं उतना अत्याचार होते रहता है उनको, खुद के घर में या समाज में, ज्यादा से ज्यादा अंदर, घर के अंदर पहले ही होती है. तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, और दहेज को लेके बहुत बड़े बड़े बातें हैं, तो आप क्या बताना चाहेंगे, किस हद तक हम जुल्म सहना, क्या जुल्म सहने अच्छी बात है या उसके खिलाफ बात करना है. मैम, अवध, जुर्म सहना अच्छी बात तो नहीं है, वो उसके खिलाफ आवाज उठाना चाहिए. लेकिन आज के डेट में औरत वहां दब जाती है, क्योंकि उसके मेन फैमिली पे डिपेंड करता है. और दहेज लेना भी हम गलत मानते हैं. दहेज आदमी लेने के लिए तो ले लेता है, लेकिन क्या दहेज के बदले समझता है कि वो भी अपनी बेटी दे रही है? वो दहेज लेने से क्या फायदा, उससे ज्यादा तो वो दे रहा है आदमी, फिर भी दहेज के लेता है लोग. लेकिन ये सही बात नहीं है, मेरे अकॉर्डिंग तो सही नहीं है. जी, ज्योति मैम आपने बहुत बहुत सही कहा, और आपकी आवाज बड़ी सुरीली है, बड़ी बड़ी प्यारी है. आई लव द वॉइस दैट यू हैव, दैट्स रियली नाइस. तो दहेज देना और लेना भी वो एक क्राइम है, तो मत दीजिए. लेकिन हमने अक्सर देखा है पढ़े लिखे लोग जो है, बड़े बड़े डॉक्टर्स वकील जो है, वो भी दहेज दे रहे हैं और इस ट्रैप में गिर चुके हैं. तो इससे निकलना है सबको, प्रोग्रेस माइंडसेट रखना है सबको, प्यार और शांति के साथ जीना है, नॉट टू फोर्स द पेरेंट्स. और अगर हो सके तो माँ बाप कुछ ना कुछ देंगे बेटी को, लेकिन जबरदस्ती जोर जबरदस्ती करके उनसे खींचना या जुल्म करना, यस डियर अपने अकॉर्डिंग अगर माँ बाप देते तो वो सही है मैम, जी, लेकिन एक दहेज मांगना वो गलत हम मांगते हैं, वो सही नहीं है. कि एक मांग करता है कि किसी के उसके कारण शादी भी टूट जाती है, देखिए तो कि 5 लाख लेंगे, 6 लाख लेंगे, और जो इफेक्ट कर पाता है वो दे पाता है, जो नहीं कर पाता वो नहीं दे पाते मैम. तो इसलिए वो नहीं दे पाते, तो उनके साथ डिफिकल्ट है वो. ये तो गलत है ना.
सबसे बड़ा इशू हमारे समाज का यही है कि आज भी औरतें सह रही है। जिस दिन वो सोच लेगी कि नहीं मुझे नहीं सहना है ना, तभी समाज में चेंजेस हो जाएगा। अगर एक औरत भी ऐसा सोचती है ना, तो एक के बाद एक, एक के बाद एक करते करते ये हमारे पूरे दुनिया में फैल जाएगा, और ये जितना भी गलत क्राइम्स हो रहे हैं वो सबका एंड हो जाएगा। लेकिन यहाँ के लोग क्या सोचते हैं, ठीक है उसके साथ भी ऐसा हुआ तो मेरे साथ क्यों नहीं होगा, चलो वो जैसा कर रहा है वैसा करे। भाई खुद को चेंज करो, अगर खुद को नहीं चेंज करोगे तो दुनिया कैसे चेंज होगी। ब्रिलियंट ब्रिलियंट ब्रिलियंट, इट्स रियली नाइस, बहुत बहुत अच्छा। आपका आवाज भी इतना शक्ति है आपकी आवाज में दिव्या। ज्योति मैम का अच्छा नम्रता, प्यार से सॉफ्टनेस है, और आप में ना वो शक्ति है, वो पावर है। तो इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ, जैसे बोलते हैं रात और दिन, सफेद और काला रंग, एम आई राइट, दाएं और बाएं हाथ, जैसे यू नो लाइक यू आर अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ सॉफ्टनेस एंड यू नो दैट पावर, दैट स्ट्रॉन्ग पावर टुगेदर, ज्वाइन मर्जिंग टुगेदर। जैसे कहते हैं ना, जो भगवान है हमारे, जो देवता है, शी हैज दो रूप है, द सॉफ्ट पार्ट एंड द यू नो, जो जब गुस्से में आ जाती है या जुल्म के खिलाफ कुछ करना है तो वो भड़क के आ जाती है, वो शोला, वो भगवान में, तो समथिंग लाइक दैट, काली माता में, दे से लाइक दैट, राइट? सो लेट्स कट दैट टॉपिक ओवर देयर, दैट्स रियली नाइस, थैंक यू वेरी मच। यू नो आपको ये सेशन से छोड़ना नहीं चाहूंगी मैं, और बातें करना चाहूंगी आपसे, लेकिन मुझे मालूम है आपका टाइम बहुत बहुत मुझे है। हम दोबारा मिलेंगे आपके साथ, और बहुत सारे बातें होंगे आपकी किताबों के बारे में, आपके सोच विचारों के बारे में। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग हमारे लिए टाइम निकाल के आए हैं मंच पर, बहुत थैंक यू। थैंक यू थैंक यू सो सो मच मच, मैम। थैंक यू डियर, थैंक यू। सो डियर फ्रेंड्स, विद दिस वी लाइक टू साइन ऑफ नाउ फ्रॉम द इंटरनेशनल फैब टॉक्स। इफ यू लव व्हाट द इंटरनेशनल फैब टॉक टीम इज डूइंग, स्टे कनेक्टेड विद अस, लाइक कमेंट सब्सक्राइब एंड शेयर टू द इंटरनेशनल फैब टॉक्स। अबव ऑल स्पीक अगेंस्ट ऑल फॉर्म्स ऑफ अब्यूज एंड स्टे कनेक्टेड, प्रोटेक्ट योर फैमिली एंड प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट एज वेल। जय हिंद, थैंक यू, थैंक जय हिंद मैम। थैंक यू मैम। यू डियर, थैंक्स।